सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो। आज हम वापस खेलने वाले हैं ग्रैनी चैप्टर 2। तो इसे इजी में आज हम हेलीकॉप्टर स्किप करने वाले एक्स्ट्रा लॉक्स के साथ। सो गाइस, रेडी? आज तो दादा दादी की लेके रहूँगा। डे 1, जल्दी करना। एक तो रूम में भी आज झाड़ू पोछा नहीं मारते हैं। देखो ये पूरी ज़मीन गंदी हो रही है। घर कम साला, किसान का घर ज़्यादा है। से किसान भी तो गरीबी के साथ ही जीता है। अगर इतने सारे पैसे अगर ताड़े में नहीं लगा के घर को रेनोवेट कराया होता तो आज ये भी एक महल होता। हेलीकॉप्टर एस्केप करना है। यहाँ क्या है? डोर लॉक साउंड कर दूंगा इससे, क्योंकि इस वजह से तो साउंड भी नहीं होती आजकल। साउंड हो गई, दादी आएगी और मैं भाग लूँगा। आई नहीं क्या? आ रही आ रही आ रही। जा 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 जा। वही दादा ना रहा हो बस। अच्छा, फटाफट देखती है। ओह, बोट की तो आज मैं बोट स्किप करना ही है। दादा ना हो यहाँ पे। हंसती रहे तो बस। इसमें कुछ नहीं है, यहाँ पे भी कुछ नहीं है। ओह, पीस ऑफ पिक्चर, इसकी तो मुझे ज़रूरत पड़ेगी। इसमें भी कुछ नहीं है। गैसोलीन भी चाहिए। और यहाँ क्या है? हाँ, एक और पीस ऑफ पिक्चर ऊपर ले जाके रख देता हूँ। यहाँ तो रेंज चाहिए। आ तो नहीं रही है दादी? यहाँ पे है क्या? दादा ऊपर गाना सुन रहा है। दादी ये रही। ओ शिट शिट, दादी ने देख लिया। See me, what I am running. हाँ, बच गया। कटिंग प्लायर्स हो पड़े बाहर। ये दादा मैं जाऊँ क्या? आई विल गो। यहाँ से जा सकता हूँ मैं यहाँ से। ओह, बढ़िया। मुझे लगा दादा ने गेट खोल दिया। दादा कैमरे चेक कर रहा है। अच्छा, दादा कैमरा चेक कर रहा है। चलो, दादा तो क्या है, इसका क्या करे? हाँ, गाने गा तू तो।
ग्लास फ्यूज भी लग जाएगा और मैं ऐसे जा भी सकूँगा। इसमें तो क्या है, हैंड ग्रेनेड्स, और इसमें बैठ के अभी मेरे को डक्ट टेप चाहिए, गैसोलीन चाहिए, जो सब नीचे ही है। आधी तरह से बेहोश ही है, तो मैं डक्ट टेप ले आता हूँ। है तो नहीं वो डक्ट टेप का भी, मैं तो आगे शायद ड्रॉप कर दी थी। ये रही, चलो ड्रॉप गैसोलीन एंड देयर वी आर। इधर ये ड्रॉप कर देता हूँ, नीचे से डक्ट टेप भी लेके आता हूँ। चलो बात गति रहने दो, अब तो पकड़ने की बात ही मत करना। और ये डाला फ्यूल, ये हो गया। और हेलीकॉप्टर की इधर थी ये भी। तो अब हमारा गाइस हेलीकॉप्टर एस्केप कंप्लीट हो गया है। सो काउंट डाउन 5 4 3 2 1 गो। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं ये हम यहाँ पे क्या करने आए हैं, मेरी बात, हम यहाँ पे क्या करने, हम इनको सपोर्ट करने आते हैं। बाय बाय। ऐसे क्या देख रहे हो, हेलीकॉप्टर लटकोगे नहीं क्या? लटक जा लटक जा, ये लटक जा, जब उसके नीचे से लेके जा, लटक जाएंगे वो, लटक गए क्या? हाँ दी एंड हो गया। सो गाइस ये थी मेरी ग्रैनी चैप्टर 2 की हेलीकॉप्टर एस्केप। तो गाइस कमेंट सेक्शन में लिखना कि ये वीडियो कैसी है, और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। I got broads in Atlanta, just to the lean in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band.